सर बहुत लोग कहते हैं कि अपने नकल्स को क्रैक करने से आपको अर्थराइटिस हो सकता है या आपकी बोन्स ब्रेक हो सकती हैं। क्या ये ट्रुथ है या मिथ? आप बताइए सर, क्या सच है? ये बिल्कुल और बिल्कुल गलत है। हमारी बोन्स के अंदर, जॉइंट्स के अंदर कुछ गैसेस होती हैं जो कि ट्रैप्ड हो जाती हैं। जब आप क्रैक करते हो तो आप उन गैसेस को निकलने का रास्ता दे रहे हो। इससे कोई भी हार्म नहीं है और आप जितना चाहे मर्जी क्रैक कर सकते हो। तो अगर आपको भी ये बताया गया है कि नकल्स क्रैक करने से आपकी बोन्स ब्रेक हो सकती हैं तो आप उनको ये रील दिखा सकते हैं। फॉलो अस फॉर मोर इन्फॉर्मेशन।